अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। इंस्टेंट गीज़र के मुतल्लिक मुझे बहुत से कमेंट्स आते हैं कि हमारा गीज़र जलने के बाद जलता बुझता है, मतलब एक दफ़ा ऑन हो जाता है लेकिन कभी जलता है कभी बुझता है। तो फ्रेंड्स, इसकी सिर्फ और सिर्फ तीन वजह हो सकती हैं जो मैं आपको पॉइंट आउट कर देता हूं। जिसमें नंबर एक पे इस मैग्नेट कॉइल का ख़राब होना है। इसे चेक करने की वीडियो भी ऑलरेडी चैनल पर मौजूद है, आप वो देख सकते हैं। सेकंड नंबर पर इसका ये वाला हीट सेंसर ख़राब हो सकता है जो हीट को प्रॉपर सेंस नहीं कर पाता और गीज़र को कभी ऑन करवा देता है और कभी ऑफ करवा देता है। और तीसरे नंबर पर इसके ये वाले जेट को चेक करना है। वक्त के साथ साथ इन जेट्स के सुराखों में स्केल आ जाती है जिससे ये बंद होना शुरू हो जाते हैं। इनके सुराख इस हद तक हो जाते हैं कि कभी ये यहाँ से गैस को पास करते हैं और कभी नहीं। तो इस सूरत में आप इन जेट्स को खोल के इन्हें अच्छे से वॉश करके दोबारा लगाएं तो आपका मसला हल हो जाएगा। आज के लिए इतना ही। अपना और अपनों का ख्याल रखिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज।